तो ये रहा ग्रिप, प्यारा सा रेड कलर का ग्रिप। ये बिल्कुल इसके साथ मैच होता है, इसके साथ भी मैच होता है, कॉम्बिनेशन ही कुछ अलग है। वो इंसिडेंटली आज सब कुछ लाल ही लाल हो चुका है। जैकेट भी मैंने पहना है, वो भी रेड कलर का है, एंड जो ग्रिप हम लगाने वाले हैं वो भी रेड कलर का ही आया है। बहुत ही खूबसूरत ग्रिप है। बस पहुंचने ही वाले हैं मिस्टर कोरंगो के वर्कशॉप में, वहाँ पे हम लोग फटाफट से लगा लेंगे। पीछे पीछे सुबोधा भी है। एंड मेरा मडगार्ड भी सामने का खुला हुआ है वहीं पे। एक्चुअली पेंट हुआ था, उसके बाद लैकर नहीं डाला था मैंने, तो उसी के लिए दे के रखा है। बट पता नहीं हुआ है कि नहीं, अगर होगा तो वो भी लगा लेंगे आज। बिना मडगार्ड का भी काफ़ी अच्छा लग रहा है, बट मडगार्ड लगाना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो सारा मिट्टी जो है इंजन में जाएगा, उठ के फेस पे भी आएगा, यहाँ से सीधा टंकी में भी हिट करेगा सब। और बारिश के दिन में तो बात ही अलग हो जाएगा फिर। तो ये रहा ग्रिप, प्यारा सा रेड कलर का ग्रिप। ये बिल्कुल इसके साथ मैच होता है, इसके साथ भी मैच होता है, कॉम्बिनेशन ही कुछ अलग है। एक्चुअली मैं इसको ग्रे कलर करने वाला था, ये वाला जो कलर है, मतलब अपने आप ही ये कलर निकल के आया है। लेके आया था ग्रे कलर, पता नहीं कैसे हो गया, बट जो भी है बहुत अच्छा है। ये कलर अलग ही है, थोड़ा ग्रीनिश ब्लूइश टाइप का। तो ये रहा ग्रिप, वैलेंटिनो रॉसी 46, काफ़ी अच्छा है। छोटा सा कछुआ भी बना हुआ है इसमें। ये जो है फुल मेटल का है दोनों। इसका ड्यूरेबिलिटी जो काफ़ी अच्छा है, बहुत दिन तक चलता है ये, एंड स्मूथनेस भी अलग लेवल का होता है। बट जो मेरे शाओलिन में लगा हुआ है उसका भी क्वालिटी कुछ अलग है, उसके अंदर बेयरिंग मिलता है आपको।
वाह, क्या बढ़िया लग रहा है। एक साइड का लग चुका है, थोड़ा काला हो चुका है मोबिल लग के, कोई दिक्कत नहीं है। फाइनली लग चुका है, काफ़ी प्यारा लग रहा है। फुल रेड येलो कॉम्बिनेशन बन चुका है बाइक। और ये मैंने नहीं किया है, ऊपर वाले का देन है। मैं तो ग्रे बाइक बना रहा था। सामने भी येलो है बाइक का, एंड बाइक में भी रेड है थोड़ा सा, ये भी रेड है, ग्रिप में भी रेड येलो, चाबी भी रेड येलो। चलो कंप्लीट है। हल्का सा क्विक थ्रोटल हो गया है, थोड़ा छोटा है, ज़्यादा नहीं, इतना चलता है। बट मुझे एकदम क्विक थ्रोटल भी अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि बहुत छोटा होता है क्विक थ्रोटल। काफ़ी ध्यान से चलाना पड़ता है, बाई चांस अगर मुड़ जाएगा ना तो बस हाथ से निकल जाएगा गाड़ी। ये टू स्ट्रोक में तो और भी डेंजरस होता है, क्योंकि इंस्टेंट पावर होता है इसमें। काफ़ी मज़ा लग रहा है, मतलब देखने में तो अलग ही लग रहा है, और चलाने में भी थोड़ा डिफरेंस है इसमें। पता नहीं यार रोड कब ठीक होगा हमारे इधर। बैंडेज पट्टी मार के कब तक ऐसे चलेगा। फुल रोड एक बार ठीक हो जाए ना, बस मज़ा आ जाएगा। गाइस अगर आप लोग को भी ऐसा कुछ ग्रिप वगैरह कुछ भी RX के लिए साइलेंसर है, RX सिर्फ नहीं कोई भी बाइक का कुछ भी एक्सेसरीज कुछ भी अगर चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम में एक DM कर देना, या फिर आप motoheader.com जो शुभजीत भाई का है उसमें भी आप DM कर सकते हो।
वीडियो को यहीं पे एंड करेंगे दोस्तों। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखना सब लोग।